पहली कविता का शीर्षक है भाषा। मेरी पीठ पर टिकी एक नन्ही सी लड़की मेरी गर्दन में अपने हाथ डाले हुए जितना सीख कर आती है उतना मुझे सिखाती है, उतने में ही अपना सब कुछ कह जाती है। मेरा कुछ नहीं अभी तक, मेरे हाथ मेरे नहीं, उन पर नियोक्ता का अधिकार है। मेरे पाँव मेरे नहीं, उन पर सफर लिखा है। जैसे सड़क किनारे का वो पत्थर भरवाली 40 किलोमीटर। तब तो मेरा हृदय ही मेरा नहीं, फिर तो कुछ भी नहीं मेरा। सचमुच मेरा कुछ भी नहीं, वह ललाट भी नहीं जिस पर गुलामी लिखा है और प्रतिलिपि से नथी है मेरी आत्मा। तबला किसी की खाल है जो खींच कर मढ़ दी गई है। मढ़ी हुई है मृतक की जीवंत भाषा। मृतक के परिजनों का विलाप कस गया है इस खाल के साथ। वादक की भूख से नहीं, खाल के मालिक की आखिरी सांस से बज रही है वह बांसुरी जो संगत पर है। धा धा धिन धा और तिरकट के पीछे एक विषादी स्वर है। असुविधा। पैदल चलते हुए रास्ते में ही अगर चप्पल टूट जाए तो हम पैरों को घसीट कर चलते हैं। हाथ में चप्पल लेकर उसे बनाने की कोशिश करते हैं। हम शक करते हैं उसके निर्माता पर और मजबूती के बारे में अपनी धारणा की पुनर्समीक्षा करते हैं। हम असुविधा महसूस करते हैं। कुछ चीजें यूं ही टूट जाती हैं, मतलब संविधान की बड़ी असुविधा है कुछ लोगों के लिए। इस असुविधा के लिए हम खेद प्रकट करते हैं। दृश्यावली। मैं लोक मंगल को संभाल कर जब जंगल पहुंचा तो सारे आदिवासी खदेड़े जा चुके थे। जंगल उद्योगपतियों को दिए जा चुके थे। पूंजी की आग में धधक रहा था जंगल। विकास की चमक दमक के पीछे 56 इंच की धमक थी और बहुमत का नमक। परिंदे अपने प्रिय पेड़ के साथ अग्निवार्ता करते हुए गिर रहे थे। आसमान में धुएं के काले बादल घेर रहे थे। हिंद केसरी का विशाल दंगल शुरू हो चुका था। धर्माचार्य पृथ्वी के बढ़ते तापमान से आहत मंडल बनाकर अपने कमंडल से लोक पर जल छिड़काव कर ताप शमन कर रहे थे। तमाम टुटकों के बाद मंगल ग्रह पर यान पहुंच चुका था। गंगा में नहाकर लोग फंगल इन्फेक्शन ले आए। लोग अपनी सुविधाओं का बंडल बांधकर जीने की मासूम जिद में प्रतिरोध की बिना नाप की सैंडल उतारकर समझौतों के अपने काले कंबल में घुस गए थे। अस्मितावादी विमर्शों के विशेषज्ञ हैरान थे और कम्युनिस्ट परेशान कि इस सिचुएशन को हैंडल कैसे करें। आत्महत्या के बारे में सोचते हुए मैंने खनकते कलदार सिक्कों के बारे में सोचा जो छुपे थे, जिन्हें खोटे पन्ने चलन से बाहर कर दिया था। मैंने तारों सहित उलट गए आकाश के बारे में सोचा। मैंने सोचा चमगादड़ों की तरह लटके सूर्य और चंद्रमा के बारे में। आत्महत्या के बारे में सोचते हुए मैंने फूलों और तितलियों के बारे में सोचा। मैंने सोचा सूखे से दरकते खेतों के बारे में। मैंने जलते हुए जंगलों और विस्थापित लोगों, पूंजी और मशीनों और उद्योगों के बारे में सोचा। मैंने अपनी 2 कौड़ी की नौकरी और 4 पैसे की मध्यवर्गीय चुप्पी के बारे में सोचा। मैंने अपने हृदय की आग जलाए रखने के लिए महंगे केरोसिन और सस्ती सी कुप्पी के बारे में सोचा। अपने घर परिवार से लेकर सारे संसार के बारे में सोचते हुए मैंने चिड़िया के बारे में सोचा। आत्महत्या के बारे में सोचते हुए मैंने खूब सोचा चिड़िया की उड़ान के बारे में, मगर अंत में पाया उम्मीद एक मरी हुई चिड़िया का नाम है। शिष्ट संबंध। कहती है बिटिया मेरी, चंद्रमा मेरी गुल्लक है और सूरज मेरी टॉर्च। छोटी बड़ी इच्छाओं से घटता बढ़ता रहता है चंद्रमा। यह समुद्र मेरा विशाल स्विमिंग पूल है और पहाड़ी बड़ी फिसल पट्टी। मैंने कहा यह समूची सृष्टि तेरी है बिटिया मेरी। इससे जितना हमारा संबंध है उतना ही जीवन है, शेष मृत्यु का अनुबंध है। स्वागत। नींद में भी समाधि की यह गंध कितनी मादक है और मृत्यु का स्पर्श इतना
उत्तेजक अपने ही भीतर के कक्षों में सुरक्षित बसने से पहले दूसरों की कंदराओं में प्रवेश करो। आत्मा का भी अपना लावण्य होता है। तुम किसी की आत्मा तक पहुंचो तो सही, किसी की आत्मा के नमक को अपनी पलकों से उठाओ, उसकी चमक के बूते अपने अंधेरों से जूझो और अपने आधे अधूरे सत्य की धमक के आगे संपूर्ण सत्य की मध्यम धुनों को सुनो। चुनो, अपना एक पक्ष चुनो। अपनी आंखों में पड़ी दूसरे के दुख की छाइयों को पढ़ो, अपनी ही आदिम परछाइयों से लड़ो। अपने भीतर झांकना ही काफी नहीं, उसकी कायदे से तलाशी होनी चाहिए। चोर जेबों को उलट कर टटोल लेने चाहिए सारे अंधेरे कोने, वरना अपने ही गड्ढों में गिरोगे, कोई नहीं आएगा तुम पर रोने। विवेक प्यारे, तब रहनुमाई का दम भरो और पूरे इत्मीनान से मरो। पासवर्ड एक पद भी पढ़िएगा, पद जो पासवर्ड। मेरे पिता के पास कोई संपत्ति नहीं थी। मेरे पिता के पिता को अपने पिता का वारिस अपने को सिद्ध करने के लिए भी 19 साल मुकदमा लड़ना पड़ा था। मेरे पिता के पास एक हारमोनियम था जिसके स्वर ही उसकी निजी संपत्ति थे। मेरे पिता के पास उनकी निजी नौकरी थी, उस नौकरी के निजी सुख दुख थे। मेरी भी निजता आनंद अपने निर्णयों के साथ इस पूरी निजी परंपरा में मैंने सामाजिकता का एक लंबा पासवर्ड डाल रखा है। उद्धव शतक में लिख रहा हूं तो उस श्रृंखला उद्धव देखे सब हथकंडे, उद्धव देखे सब हथकंडे, पापड़ बेले, चाय के ठेले, तले तेल में आलू गंडे, नदी किनारे चौकी डाले, फिर जजमान निहारे पंडे। सबके अपने अपने दल हैं, दल के अपने अपने झंडे। महाराज ने चेले मुड़े की ताकीजे बांधे गंडे, सब कुछ बेच बांच के बैठे जम्मू द्वीपे भारत खंडे। राजभवन कर्तव्य भवन था, भले खड़े बाहर मुस्टंडे, नाम के बदले होत नहीं कछु, वही लाठियां वैसे डंडे। कितनों अपन खून उबालो लेकिन सारे मुद्दे ठंडे, कौनो कंफ्यूजन नहीं उनको, क्लियर उनके सारे फंडे। राष्ट्रवाद की चिड़िया निकली, लौटी लेके 52 अंडे, लिबरल लिबर लिबर कर बैठे मीटिंग में संडे के संडे। उद्धव कैसा इंद्रजाल, उद्धव कैसा इंद्रजाल, तुमने एक मुस्कान बिखेरी हुए टमाटर लाल। परछाई सी महंगाई से जीना हुआ मुहाल, हम पागल बैठे थे अच्छे दिनों के सपने पाल। मतिया बिंद हुआ आंखों में, बीत गए 9 साल, समय तुम्हारा बात तुम्हारी गए जवाहरलाल। राष्ट्रवाद की मधुर धुनों पर जो देते थे ताल, वे पूंजीपति देश से भागे बैठ हुए कंगाल। मणिपुर जिन्हें पहुंचना था वे पहुंच गए भोपाल, हिंसा और शांति की दुविधा हंसी रफूले गाल। लाठी गोली देशद्रोह यदि हमने किया सवाल, बदल दिया इतिहास हमारा पैसा किया कमाल। इधर लगी पंचायत जलता है पश्चिम बंगाल, उधर कहावत निकली कौवा चला हंस की चाल। घर में झगड़ा है हराम का, बकरा हुआ हलाल। छुरा बोला सुनो कसाई बढ़िया इस्तेमाल। हिंदू हित में हिंदी पढ़ी लेखक करे बवाल, आग लगी तो दौड़ पड़े पानी के कई दलाल। उद्धव रोज खिंचावे फोटो, उद्धव रोज खिंचावे फोटो। अनुप्रास देखिए, कलयुग में कुछ करामात कर काशी कर दे क्योटो। उद्धव रोज खिंचावे फोटो, कलयुग में कुछ करामात कर काशी कर दे क्योटो। एक से बढ़कर एक पनौती, कौन बड़ों को छोटो। हिंसा झूठ फरेब बकैती यही तुम्हारा मोटो। लोकतंत्र के मेला माही मिली है सिक्को फोटो, सिलबट्टे में भांग पड़ी है जाओ छानो फोटो। लूटपाट की लगन लगी है चाहे जिधर पकोटो, बार बार तुम बदलो कपड़ा हमको महज लंगोटो। केसर भय फर्क नहीं कहूँ, अब तिरात नहीं चोटो।
आखिर अपने आए अखारे भूई मां लोटो पोटो। और आखिरी उद्धव असंसदीय मत बोलो, उद्धव असंसदीय मत बोलो, भजन कीर्तन जाप करो, आदेश किया मुंह खोलो, जुमा केसरी फांक के सच बोले से पहले तौलो, और जिसका देखो पलड़ा भारी उसी के बस तुम बोलो। गोरस के दिन बीते केशव, बैठ गाइए सोलो, जहां भी खतरा दिखे साथी तुरंत वहां से बोल लो। पंख से पूरित हाथ तुम्हारे गंगा जल से धो लो, दुसह दुख दक्षिण में देखे मन हल्का हो रो लो। एक छोड़ सब है प्रतिबंधित, कौन रंग अब खोलो, नक्सल समझे गए हैं माधव, मधुबन में मत डोलो।